अगर इतना बड़ा काम करती, अब आपके लिए वो बड़ा हो चुका है, सही मायने में इतना बड़ा काम सरकार, कोई भी सरकार होती, इतना बड़ा। मैं इसमें नहीं जाना चाहता कि देखिए मोदी जी बीजेपी के साथ संबंध रखते, मैं बीजेपी के साथ नहीं हूँ। चिप साहब, विपक्ष के जो बोल हैं वो क्यों बदलते जा रहे हैं? आज आपके जवाब में भी मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि विपक्ष के बोल जो बदलते जा रहे हैं केंद्र के प्रति, आखिर ऐसा क्यों है? मैं बिल्कुल नहीं बदल रहा, कोई इसलिए समर्थक हूँ। मैं बताता हूँ, ये जो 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 मैन यहाँ भी काम करते हैं जी, मैं कहता हूँ पक्ष में नेता नहीं है जो मोदी जी को मैच कर सकता है। राइटर देख रहे हैं आप और मैं हूं प्रशांत सरीन। मेरे साथ इस वक्त जो शख्सियत मौजूद है ये किसी परिचय की मोहताज नहीं है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं, डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी से इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं RS चिब, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं, और इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि एक दिग्गज नेता हैं, कैबिनेट में रह चुके हैं। आपको बता दें कि आज जिस मसले के लिए आज हम यहाँ पर मौजूद हैं वो मसला बहुत अहम है। हम सब जानते हैं कि कल यानी कि 18 सितंबर की बात की जाए तो 18 सितंबर से स्पेशल सेशन जो यूनियन द्वारा बुलाया गया था, केंद्र द्वारा बुलाया गया था, वो शुरू हो चुका है, जिसमें 5 बैठकें रहने वाली हैं और इसके लिए ये कहा जा रहा है कि इसमें 4 अहम बिल्स इंट्रोड्यूस किए जाएंगे। और वहीं अगर विपक्ष की बात की जाए तो आधिकारिक सूत्रों द्वारा यह खबर आई है कि विपक्ष इसमें कुल 9 विषयों के ऊपर केंद्र को सवाल करने वाला है। इसी सब अहम मसले के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ आज चिब साहब मौजूद है। चिब साहब, अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले जो स्पेशल सेशन केंद्र द्वारा बुलाया गया है उसके बारे में कुछ जो है टिप्पणी पहले नहीं की गई थी, लेकिन एकदम से इसके लिए बुलावा आया। प्रहलाद जोशी जो कि केंद्रीय मंत्री हैं, उन्होंने इसका न्योता दिया सभी संसद वालों को। क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले देखिए, जिस दिन इस स्पेशल सेशन की सूचना बाहर आई कुछ दिन पहले, जब जो फैसला किया सरकार ने कि 18 से लेकर 22 तक संसद का स्पेशल सेशन होगा, तो तब से लेकर के लोगों में तरह तरह की बातें चल रही थी। बिल्कुल, कई किस्म की अफवाहें थी। कुछ लोग कहते थे कि शायद ये वन नेशन वन पोल की बात करेंगे। दूसरा ये भी कहा जाता था कि महिलाओं को ये रिजर्वेशन दे देंगे। और इसी तरीके से कुछ लोग ये कहते हैं कि बहुत बड़ा होने वाला है, क्योंकि मोदी जी जो हैं वो सब बात सामने नहीं लाते, उनका उसी समय पता चलता है जब बिल्कुल समा आता है। और ये फैक्ट भी है, उनके कार्यकाल में ये फैक्ट भी है कि सरप्राइज देने के लिए मैं समझता हूँ कि वो मशहूर है। और जैसे हमारी प्रदेश को जैसे यूटी बनाया जब, तो मेरे ख्याल में किसी को कानो कान खबर नहीं थी। Nobody knew that what is going to happen. तो इट वॉज द ग्रेटेस्ट सरप्राइज फॉर द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। तो सिमिलरली जो इस समय स्पेशल सेशन बुलाया गया था उसमें कई किस्म की लोगों में अफवाहें थीं, लेकिन ये कहा जा रहा था, क्योंकि मोदी जी ने भी खुद कहा कि ये सेशन बहुत छोटा है। सेशन तो बहुत छोटा है, लेकिन ये बड़ा अहम है। बड़े महत्वपूर्ण फैसले लिए जाएंगे और इस सेशन में फैसले होंगे। तो इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ, एक तो ये देखिए उन्होंने गणेश चतुर्थी का दिन चुना। बिल्कुल, बड़ा पवित्र दिन है आज। बिल्कुल, और गणेश जी की लोग पूजा करते हैं, उनकी प्रतिमा घर में इंस्टॉल करते हैं, फिर उसका विसर्जन किया जाता है। और हर शुभ काम जो है वो अक्सर जब भी हम शुरू करते हैं, मंत्र भी पढ़ते हैं, तो पहले हम गणेश जी का नाम लेते हैं, ओम श्री गणेशाय नमः, ये हम कहते हैं। तो ये नॉर्मली जो सनातन के लोग हैं, जो सनातन में विश्वास करते हैं, वो गणेश जी को बहुत मानते हैं। तो आज बड़ा शुभ दिन है, इसीलिए मेरे ख्याल में जो आज सेशन शुरू हो रहा है। दूसरा इसका लिंक उससे भी है कि आपने देखा होगा कि भारत सरकार ने जो संसद का नया भवन बनाया, बिल्कुल बड़ी कंट्रोवर्सी उस पर हुई। 29 महीने में जब भवन बना, बिल्कुल, और जैसे सूत्रों से पता चला हमें जो मीडिया से, कि लगभग
862 करोड़ या लगभग 900 करोड़ के करीब इसकी लागत आई। जी। तो मैं समझता हूँ कि मैं जो एक नॉट एज ए पॉलिटिशियन बट एक हिंदुस्तानी, एक भारतीय होने के नाते मैं समझता हूँ कि जो 140 करोड़ हम लोग हैं, और इस समय की सरकार ने एक अंग्रेज़ों द्वारा जो पहले बनाया गया पार्लियामेंट हाउस था, इट वॉज ए वेरी नाइस हाउस, इसमें कोई शक की बात नहीं, बड़ा सुंदर भवन था, लेकिन उसकी मियाद हो चुकी थी, बड़ी देर से बात चल रही थी। तो मैं समझता हूँ कि हमारे देश, हमारे भारत की सरकार ने जो इतना बड़ा संसद भवन बनाया है, ये हमारे लिए बड़ी गर्व की बात है। ये 140 करोड़ हिंदुस्तानियों के लिए बड़े गर्व की बात है। मैं इसमें नहीं जाना चाहता कि देखिए मोदी जी बीजेपी के साथ संबंध रखते, मैं बीजेपी के साथ नहीं हूँ। चिप साहब, विपक्ष के जो बोल हैं वो क्यों बदलते जा रहे हैं? आज आपके जवाब में भी मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि विपक्ष के बोल जो बदलते जा रहे हैं केंद्र के प्रति, ना, आखिर ऐसा क्यों है? मैं बिल्कुल नहीं बदल रहा। कोई भी सरकार अगर इतना बड़ा काम कर दी, अब आपके लिए वो बड़ा हो चुका है, सही मायने में इतना बड़ा काम सरकार, कोई भी सरकार होती, इतना बड़ा काम करती, तो मैं उसकी तारीफ करता। और मैं रियली ये कहता हूँ, जब विपक्ष ने, जब इसका उद्घाटन हुआ और विपक्ष ने जब उसका इन्होंने बाइकआउट किया, तो मैंने उसको भी नहीं पसंद किया। उसका इसलिए नहीं किया कि जो संसद भवन है वो बीजेपी का नहीं है। संसद भवन सारे भारत के लोगों का है। यहाँ 750 सांसद हमारे देश की किस्मत का फैसला करते हैं, वहाँ डिस्कस करते हैं, नए कानून बनाए जाते हैं, नई अमेंडमेंट्स लाई जाती हैं, लोगों की बेहतरी के लिए काम किया जाता है। तो ये कोई बीजेपी का नहीं है, संसद भवन हमारा सबका है। तो मैं ये समझता हूँ कि जो इन्होंने ये संसद भवन बनाया, मैं कहता हूँ हमारे लिए बड़ी गर्व की बात। मैं कह रहा था आपसे, और सबसे बड़ी बात है कि आज गणेश चतुर्थी के दिन उन्होंने चुना कि पहले हमारा एक दिन का सेशन पुराने हाउस में हुआ, उसके बाद में नए संसद भवन में जो आज से शिफ्ट कर दिया गया। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। मैं समझता हूँ कि एक बड़ा काम है। एक तो ये हुआ। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ, कल धीरे धीरे जब 2 दिन ये मंथन होता रहा, क्या होने वाला है, क्या होगा, तो एक बात स्पष्ट तौर पर सामने आ गई। जो पहले कुछ चैनल्स ने उसको लीक आउट किया, लेकिन करते करते अल्टीमेटली बाय इवनिंग जो पार्लियामेंट्री मिनिस्टर हैं हमारे भारत सरकार के, प्रहलाद जोशी जी, तो उन्होंने क्लियर कर दिया कि हमारी कैबिनेट की मीटिंग हुई। कैबिनेट की मीटिंग में एक चीज़ बिल्कुल हमने तय की है कि हम महिलाओं को आरक्षण देंगे। पार्लियामेंट में भी आरक्षण होगा और जो विधानसभाएं हैं उनमें भी आरक्षण होगा। इस किस्म का फैसला उन्होंने कैबिनेट में कर लिया और शाम तक ये बात क्लियर हो गई। अब सवाल पैदा होता है कि ये जो 33% आरक्षण है महिलाओं को जो मिलने वाला है, देखिए मैं तो इसके हक में हूँ। मैं अपनी पार्टी की तरफ से भी एज ए जनरल सेक्रेटरी होने के नाते मैं कहता हूँ कि हम इस बात से खुश हैं और हम इस सरकार के प्रपोजल को सपोर्ट करते हैं। यहाँ तक कि आपने देखा होगा कि ये प्रपोजल ऑलमोस्ट फ्रॉम 1996 से चला रहा है। जब गालबन देवेगौड़ा जी की सरकार थी, तो समझिए 25 साल पहले से ये बात चल रही थी, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाए। और बल्कि 2010 में कांग्रेस ने भी राज्यसभा में इसको पास करवा दिया था, लेकिन लोकसभा में ये लेकिन लोकसभा में ये पास नहीं हो सका। उसके ऊपर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था, लोगों की ओपिनियन थी। और कांग्रेस के पास, जो यूपी की गवर्नमेंट थी, उसके पास इतना नंबर्स नहीं थे, इसलिए वो उसको पास नहीं करवा पाए। या मैं समझता हूँ कि कांग्रेस ने सिर्फ इस प्रपोजल को राज्यसभा में पास करवाया ये जानते हुए कि भाई लोकसभा में तो पास होगा नहीं, तो ये दिखावा भी हो सकता है। इट कुड बी इवन जस्ट टू शो टू द पीपल कि हम आरक्षण के हक में हैं, लेकिन वो पास नहीं हो सका। तो मेरा कहने का मकसद है कि आज, चौथी बात मैं कहता हूँ, आज ये मुझे नहीं पता, मैंने आज नहीं देखा क्या कार्रवाई वहाँ हुई है, लेकिन ये 100% सर्टन है कि महिलाओं का जो आरक्षण है 33% पार्लियामेंट में और विधानसभाओं में ये हो जाएगा। और मेरे ख्याल में शायद इस समय तक ये पास भी हो गया हो, बिकॉज मैं तो अभी बाहर से आया हूँ, एक किसी संस्कार में गया था, अभी मैं पहुँचा हूँ वापस। तो
इसमें अब देखिए, इसमें कांग्रेस ने भी समर्थन दिया है, और भी ऐसे कुछ दल हैं जैसे तेलंगाना की जो रूलिंग पार्टी है, उन्होंने भी कहा कि हम इसको सपोर्ट करते हैं। तो अब मेरा ख्याल है कि किसी के ऑब्जेक्शन करने से भी ये बात नहीं चलेगी, लेकिन इसमें डेफिनेटली एक ऐसे ढंग से ऐसे समय पर ये लाया गया है कि जिसमें मौजूदा भारत सरकार इसको पास करवाने में सफल हुई है। सफल हुई है, सब सहमति के साथ हुआ। और मैं कहता हूं कि अगर इस किस्म का बड़ा फैसला जिसमें महिलाओं को सशक्त किया जाए, महिलाओं को शक्ति दी जाए, तो मैं समझता हूं कि इसका हमें स्वागत करना चाहिए, और हम भी इसका स्वागत करते हैं। मैं ये भी कहना चाहूँगा, आपने देखा होगा कि पिछले 2-4-5 सालों से अगर आप देखें तो हमारी जो बेटियां हैं, हमारी जो बहनें हैं, वो इवन सशस्त्र सेनाओं में भी बहुत अच्छा काम कर रही हैं। यहाँ तक कि कभी सोच भी नहीं सकते थे, मैं तो खुद एयरफोर्स में रहा, हम कभी सोच भी नहीं सकते थे कि हमारे समय में, जब मैं 1964 में कमीशन अफसर बना और 1982 तक मैं रहा, 19 ईयर्स, मोर देन 19 ईयर्स, तो कोई महिला जो है वो यूनिफॉर्म में आपको नज़र नहीं आती थी, एक्सेप्ट डॉक्टर्स। डॉक्टर्स आपको आर्मी में भी नज़र आते थे, वायुसेना में भी, नौसेना में भी नज़र आते थे। लेकिन आज हम देखते हैं, जब मैं कभी कभी एयरफोर्स स्टेशन पर जाता हूं, तो आज मैं देखता हूं कि आज हमारी बच्चियां जो हैं वो इंजीनियर्स भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं, फाइटर पायलट्स भी हैं, दूसरे पायलट्स भी हैं, हमारे इवन सुरक्षा जो आपका सुरक्षा ये जो आपका BSF है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो है, इसमें भी हमारी बच्चियां जा रही हैं। बड़े पैमाने पर जा रही हैं। और मैं कहता हूं कि ये इससे ये जो राजनीति में, पार्लियामेंट में, यानी संसद में और विधानसभाओं में जो इनका नंबर बढ़ेगा, तो मैं कहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारी जो बच्चियां जो ज़्यादा सशक्त होंगी, हमारी बहनें सशक्त होंगी, और इससे समाज को जो है ओवरऑल ज़्यादा लाभ होगा। जी चिप साहब, एक बड़ा सवाल यहाँ पर पैदा होता है। एक आर्टिकल में पढ़ रहा था एक न्यूज़पेपर, जिसमें ये कहा गया था कि जहाँ पर महिलाएं पावर में होती हैं, या फिर जहाँ महिलाएं अगर सांसद ज़्यादा बन जाती हैं, तो फिर कहीं ना कहीं करप्शन में बहुत ज़्यादा कमी आएगी। करप्शन में एक बहुत ही बड़ी कमी आएगी। इसे किस तरीके से देखना चाहेंगे आप? देखिए, मैं तो इस थ्योरी का समर्थक हूँ जी, ऑब्वियसली समर्थक हूँ। मैं बताता हूँ, ये जो मैन जहाँ भी काम करते हैं जी, मैं कहता हूँ वहाँ करप्शन ज़्यादा है। राइट, बिल्कुल है, एब्सोल्युटली करेक्ट, बिल्कुल है। हमारी जो बहनें या बच्चियाँ जो हमारी, अब आज देख लीजिए आप, एक तो रहा ये करप्शन के बाद, दूसरी करप्शन है कामकाज की करप्शन। बिल्कुल है। कामकाजी करप्शन ये है कि जो एक लेडी होगी, जो एक हमारी बहन या बच्ची होगी, वो समय पर ड्यूटी पर जाएगी जी, समय पर वहाँ से आएगी। बिल्कुल सर। तो सबसे बड़ी बात है कि जो समय की करप्शन है उसको रोका जा सकता है। बिल्कुल। अच्छा, तीसरी बात कि जब जो 33% रिजर्वेशन की वजह से अगर विधानसभाओं में या पार्लियामेंट में जो हमारा नंबर, जब हमारी लेडीज का, महिलाओं का बढ़ेगा, तो महिलाओं का नंबर बढ़ने की वजह से ऑब्वियसली मंत्री भी ज़्यादा होंगी। बिल्कुल। नेशनल लेवल पर भी और स्टेट लेवल पर भी मंत्री ज़्यादा बनेगी। तो मैं समझता हूँ कि मुझे नहीं लगता, मैं बिल्कुल विश्वास से कह सकता हूँ कि कोई हमारी महिला या बहन या बच्ची हमारी जो है वो मंत्री पद पर हो और वो करप्शन करेगी, मैं समझता हूँ कि बिल्कुल वो ख़त्म हो जाएगी। बिल्कुल। ये केवल हम लोग जो हैं, जो हमारे जेंट्स हैं, इनमें ज़्यादा करप्शन है। इसलिए ये आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि उससे जो टाइम की करप्शन भी ख़त्म होगी, जो अदरवाइज भी करप्शन है वो भी कम होगी, उससे कमी आ जाएगी। ये फैक्ट है बात जी। चिप साहब, एक आखिरी सवाल रहेगा मेरा। वो सवाल ये है कि अगर INDIA गुट की बात की जाए, तो INDIA गुट जो है, तमाम उसकी बैठकें जो है, उसका दौर चल रहा है, लेकिन कोई निष्कर्ष निकलकर सामने नहीं आ रहा है। अब ऐसा क्यों? अब आपसे ऐसा सवाल पूछने के पीछे मेरी मंशा बहुत साफ है। लंबे अरसे तक कांग्रेस पार्टी के साथ रहे हैं आप, तो आप जानते हैं कांग्रेस की मंशा क्या है, कांग्रेस की मानसिकता क्या है।
देखो, इंडी अलायंस, जी मैं इंडिया नहीं कहता, जी पूरा तो अलायंस तो ये तो ऐसे जुड़े है, बिल्कुल। ये तो इंडी अलायंस है। जी अच्छा, पहले बात देखिए कि इंडी अलायंस जो है वो एक इतना बड़ा ग्रुप है जिसमें आपस में अंडरस्टैंडिंग पैदा करना बहुत मुश्किल है। राइट, बिल्कुल सर, बिल्कुल। नंबर 1। नंबर 2, कांग्रेस जो है, कांग्रेस हमेशा जब भी कांग्रेस में रहा हूँ, जब भी कांग्रेस ने किसी के साथ अलायंस करी है, जी, वो अलायंस उस दिन तक चली है जिस दिन तक उनका मकसद पूरा हो। वाह, बिल्कुल सर। कांग्रेस ये चाहती है कि वो हमेशा टॉप में रहे। जी तीसरी बात, धीरे धीरे कुछ लोगों के स्टेटमेंट्स भी आ गए। गहलोत जी का बयान आया, बिल्कुल। जिन्होंने कहा कि अगर प्रधानमंत्री बनने का प्रश्न उठेगा तो हमारे राहुल जी जो हैं उनसे योग्य और कोई नहीं है और वो प्रधानमंत्री बन सकते हैं। देखिए, अगर आज ही प्रधानमंत्री की बात शुरू कर दें, ममता जी अपनी जगह करें, अखिलेश जी अपनी जगह करें, कांग्रेस अपनी जगह करे, तो मैं समझता हूँ कि इंडी अलायंस का इकट्ठे रहना बहुत मुश्किल है, असंभव है। और अभी कुछ दिन पहले खड़गे जी, जो मैं तो बुजुर्ग हैं, आदरणीय मैं कहूँगा उनको, आदरणीय खड़गे जी, उन्होंने तो एक फॉर्मेलिटी तौर पर एक बयान दिया। उन्होंने एक ऐसे जैसे कहते हैं किसी को टुकड़ा फेंका। उन्होंने कहा जी देखिए, हमें प्रधानमंत्री बनने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब ये है कि वो प्रधानमंत्री अपना ही बनाना चाहते हैं। मैं इसका मतलब उल्टा निकालता हूँ, समझे ना। इसलिए देखिए, जब तक इसमें कांग्रेस इस अलायंस में है, मैं समझता हूँ ये अलायंस नहीं चल सकती। बड़ी बात है, बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं है। बड़ा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है इसमें। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन इसलिए भी हो जाता है क्योंकि प्रधानमंत्री पद की दावेदारी हर कोई कर रहा है। एक बात, दूसरी बात है, केजरीवाल जो आम आदमी पार्टी है एंड कांग्रेस, दे कैन नॉट गो टुगेदर एट ऑल। राइट। ममता एंड कांग्रेस, अधीर रंजन चौधरी ममता की शक्ल नहीं देखना चाहता, ममता अधीर रंजन चौधरी को नहीं देखना चाहती। बिल्कुल। तो इसी तरीके से इनके जो आपसी मतभेद हैं, जो अखिलेश जी हैं उत्तर प्रदेश में, उनकी अपनी आकांक्षाएं हैं, वो उनकी अपनी सोच है। वो चाहते हैं कि उनसे बेहतर कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकता। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये अलायंस जो है, एक बड़ा उदाहरण इसका इस तरीके से भी देखा जा सकता है कि अरविंद केजरीवाल की पार्टी ने जब हाल ही में जब शरद पवार जी के घर पे इनकी बैठक हुई है INDIA गुट की, तो राघव चड्ढा ने ये बात कही थी कि हम हरियाणा में 90 की 90 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। वहीं पर कांग्रेस पार्टी से भी कहा, ये भुट्टा साहब ने कह दिया कि हम 10 बिल्कुल कहा कि हम 10 सीटें 10 की 10 लड़ेंगे। हम एक भी सीट पार्लियामेंट की जो हम किसी को देने के लिए तैयार नहीं है। ये हुड्डा का बयान आया साहब, हुड्डा। उधर से ममता जी, वो एक भी सीट कांग्रेस को देने को तैयार नहीं है। और आज कम्युनिस्ट पार्टी ने एक और, इस वक्त की जो ब्रेकिंग खबर है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया ने एक बड़ी गाज गिराई है ममता बनर्जी पर और ये कहा है कि हम वेस्ट बंगाल में चुनाव लड़ेंगे और सभी सीट्स पर लड़ेंगे। बिल्कुल लड़ेंगे, क्योंकि वहाँ देखिए वेस्ट बंगाल में जो इसका लेफ्ट का और कांग्रेस का गठबंधन भी हुआ। अच्छा, और ममता तो दोनों को पसंद नहीं करती बिल्कुल। और कम्युनिस्ट जो थे, कम्युनिस्टों को जो ये लेफ्ट वाले हैं, इनको बहुत बातें सुननी पड़ी इस बात के लिए कि वहाँ तो आपका गठबंधन कांग्रेस के साथ है और केरला में आप बिल्कुल उनके उल्टा चल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें कुल मिला करके जो इंडी अलायंस है, मैं समझता हूँ कि इंडी अलायंस का कोई आधार नहीं है, कोई बेस नहीं है और कोई ये लंबी रेस में ये आगे नहीं चल सकते। धीरे धीरे आप देखेंगे कि इनका आपसी जो मनमुटाव हो जाएगा और ये अलग हो जाएंगे। एक आखिरी सवाल रहेगा मेरा, चिप साहब, एक दिग्गज नेता हैं आप, पार्टी लाइन से हटकर, सियासत से हटकर जवाब दीजिएगा। आज पूरा विपक्ष, मैं कहूँगा, एक हो चुका है सिर्फ एक इंसान से लड़ने के लिए। किस नज़र से देखना चाहते हैं? क्या ये उस इंसान की काबिलियत है या ये कुछ और है? ये अक्सर होता है। देखिए, या विपक्ष इतना कमजोर है? देखिए, मैं ये कहता हूँ
कि मैं तो बीजेपी के साथ नहीं हूँ, बिल्कुल, लेकिन किसी से बात करें, आप आम आदमी से बात करें, जनरल ओपिनियन लोगों में ये है कि इस समय, कल को कुछ भी हो सकता है, कहते हैं कि इस समय कोई ऐसा विपक्ष में नेता नहीं है जो मोदी जी को मैच कर सकता है। बिल्कुल सर, ये लोगों का कहना है। बिल्कुल, मैं लोगों की बात, जिनसे मैं बात करता हूँ, बल्कि मैं हैरान हूँ कि आज मीडिया इतना फास्ट है, इतना इंटेंस्ड है लोगों में, गांव तक जो है। बिल्कुल, कुछ खबरें जब हम यहाँ से जाते हैं, सपोज सवेरे पेपर नहीं पढ़ा होता, रात को टीवी नहीं देखी हो, तो गांव में जाए तो खबर में वहाँ से मिलती है बिल्कुल सर, कि आज ये हो गया है। तो इसलिए ये एक इस समय जो सिचुएशन है, कल को 2 साल में, 4 साल में, 10 साल में कोई पैदा हो जाए, लेकिन लीडर 2-4 साल में नहीं बन सकता, बिल्कुल, बड़ा समय लगता है उसमें। उस लेवल पर पहुंचना जो है, उस लेवल पर पहुंचना बहुत मुश्किल होता है। और ऐसी बात नहीं है कि कोई पहले ऐसे लीडर नहीं हुए, अच्छे समय पर लीडर हुए, लेकिन देखिए हर समय परिस्थितियां अलग होती हैं, हर समय सिचुएशन अलग होती है, और उस सिचुएशन को देखते हुए जो आज की परिस्थिति है, जो इस समय की सिचुएशन है, उस सिचुएशन में मुझे लगता है कि नरेंद्र मोदी जी, मैं कोई बीजेपी की बात नहीं कर रहा, नरेंद्र मोदी जी हम देखते हैं, जब हम थोड़ा कंपेयर करने की कोशिश करते हैं तो कभी कभी ऐसे लगता है कि भाई कोई कंपैरिजन नहीं है किसी के साथ। तो ये चीज़ें हैं जो लोग कहते हैं, लोगों से पूछो तो वो भी ये कहते हैं। बिल्कुल, तो कोई जो विपक्ष में है, जो रूलिंग पार्टी के साथ नहीं जुड़ा हुआ है, तो वो तो नेचुरली क्रिटिसाइज करेगा, लेकिन सच्चाई से मैंने आपसे बात कही है कि अभी मुझे कुछ दिखता नहीं है जी, फॉर द टाइम बिंग। कल को क्या हो जाए आई डोंट से। चलिए, आप सभी ने सुना स्पेशल सेशन के ऊपर क्या मत है आरएस चिप जी का। आपको बता दें कि ये जो स्पेशल सेशन है ये अहम इसलिए हो जाता है क्योंकि इसके अंदर महिला आरक्षण विधेयक जो है, जो आज इंट्रोड्यूस किया जाना था, वो आ रहा है, और इसकी जो है प्रशंसा तमाम मीडिया हाउसेस, सियासी गलियारे, हर जगह में हो रही है। लेकिन हम इसकी जो चर्चा है या इसकी जो सफलता है उसका श्रेय भी देते हैं हिंदुस्तानियों को, और इसकी जो प्रशंसा है हम तब ज़्यादा करेंगे जब देश की रक्षा मंत्री होंगी एक महिला। खैर, आने वाले वक्त में INDIA गुट की क्या सियासी मैदान उनका रहने वाला है, और INDIA गुट को क्या मिलेगी सफलता, या फिर मोदी राज का एक बार फिर से बजेगा डंका। आप ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए द टाइप।